नमस्कार दोस्तों, जय मैकेनिक। मेरे सामने एक पल्सर बाइक है और पल्सर बाइक में हाफ इंजन बनाया गया, यानी रिंग पिस्टन का पूरा सब काम किया गया। ठीक, उसके बाद क्या है कि इसमें चिट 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 आवाज़ आ रही, जैसे लगता है टाइपिट आवाज़ कर रहा, वो प्रॉब्लम है। ठीक, जो कि इसके लिए क्या किया कि टाइपिट स्क्रू नए डाल दिए गए। एक बार, दो बार, तीन बार कम से कम मिला दिया इसको, तब भी आवाज़ सही नहीं हो रही। और इसके लिए क्या किया गया कि टाइपिट स्क्रू लगा कि भाई ख़राब हो गया होगा, तो ये स्क्रू जो है नया लगा दिया गया। टाइपिट स्क्रू बिल्कुल नया लगा दिया गया, ये वाला स्क्रू नया लगा दिया गया। और फिर भी यानी टाइपिट आवाज़ आ रही। फिर आपको दिखाते हैं कि इस तरह की कभी आवाज़ आती है किस तरीके से, तो कैसे सॉल्व करना है। पहले आपको आवाज़ दिखाते हैं, फिर कैसे सॉल्व करना है। अभी हमको कुछ भी आइडिया नहीं है, लेकिन फिर भी यानी अनुभव नहीं कि हमने सही कैसे करना है, लेकिन ये हम समझते हैं कि इसको खोलेंगे तब सही करें। तो हम आपको पहले दिखाते हैं। स्टार्ट करें भैया। इसमें एक किन किन आवाज़ आ रही, किन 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 किन। ठीक, और बाइक लेने वाले भैया कई दिन से बंद करके खड़ी थी, लेकिन वो बोले कि इसमें आवाज़ आती है किन किन आहट। जैसे स्टार्ट भाई तैसे बोले कि इसमें किन किन आवाज़ आ रही है। इसमें देखिए एक आवाज़ आ रही किन किन आहट, जो कि मेरे मित्र टाइपिट में ज़रा से भी पिले नहीं। टाइपिट स्क्रू इसका पुराना निकाल करके दूसरा लगा दिया गया, लेकिन फिर भी साउंड वैसे को वैसे है। अब हमें क्या करना है, इसका ये कवर खोलते हैं, तब दिखाते हैं कि यानी प्रॉब्लम कहाँ से है। पहले उसको देखते समझते हैं, लेकिन हमने टाइपिट 3 बार पहले भी खोला था, बाद में भी खोला, लेकिन आवाज़ नहीं सही। तो अब हम इसको ये कवर खोलते हैं, ये हिस्सा खोल कर तब देखते हैं कहाँ से क्या प्रॉब्लम, फिर आपको बताते हैं। तो इसको खोल दिया गया है, और खोलने पर भी ऐसा नहीं महसूस हो रहा कटा है कहीं से, कुछ भी नहीं, ना इधर ना उधर। ठीक, कहीं कुछ नहीं। ठीक है, अब इसको क्या है कि 16 नंबर बोल्ट को खोल करके देखते हैं इसके अंदर क्या रोलर या बैरिंग कुछ खराब है कि नहीं खराब, वो दिखाते हैं। पहले ये खोलते हैं, दिखाते हैं समस्या क्या है, वो बताते हैं। फिर मित्र देखिए, उसके लिए क्या है कि जो आवाज़ आ रही, तो इसमें क्या है कि इस रॉकर में रोलर सिस्टम नहीं है। और हमने एक हेड और अपने पास पड़ा था, उसको भी देखा, तो उसमें भी रोलर सिस्टम नहीं है। यानी जो रॉकर मिल रहे हैं, तो वो रॉकर बिना रोलर वाले। ठीक, ये 2 हेड आपके सामने हैं, और दोनों वही वाले हैं जिसमें यानी वो यानी मोटी पिन वाले। ठीक है, जिसमें क्या होता है कि यानी रोलर नहीं वाले हैं, तो दोनों एक तरीके के। फिर हमने तीसरा एक निकलवाया, तो इसमें क्या है कि एक इसमें जो इसका रॉकर खराब है। ठीक, तो उसके लिए हम कैसे इसको निकालना है वो आपको दिखाते हैं। और इसकी पिन थोड़ा सा पतली होती है और इसकी पिन मोटी होती है। ठीक है, तो इसकी पिन देखिए इस तरह के पतली होती है, लेकिन अगर हम ये वाली देखें तो ये देखिए कितनी मोटी होती है, क्योंकि उसमें बैरिंग का सिस्टम नहीं है। ठीक, तो ये इस तरीके से। ठीक, अब हम इसमें क्या करना है मेरे मित्र, इसको इसका जो ये सिस्टम है, ये वाला जिसका यानी ये खराब है, देखें इसका ये खराब है, इसका ये खराब, और हमको बनाना भी है। तो उसको क्या करना है, यहाँ पर रखा ऐसे। ठीक, और तो मेरे मित्र इसको हमने हथौड़ी से ठोक करके इसकी पिन ये निकल गई, ये पिन इसकी पूरी कट गई है, कुछ रोलर थे वो निकल गए। ठीक, अब हमको क्या करना है, इसका निकालना है जिसमें यानी रोलर नहीं होता वो वाला। ठीक, अब इसको कहाँ क्या करना है, देखिए मेरे मित्र, देखिए इसको धीरे से हमें यहाँ से ऐसे निकालना है, और इसके अंदर थोड़ा सा सब रोलर को फिर से सेट करना पड़ेगा। ठीक है मेरे मित्र, हमने सारे रोलर तो इसमें लगा लिए हैं, लेकिन फिटिंग अभी नहीं कर रहे हैं। अभी देखते हैं कैसे क्या करना है। तो इसमें दूरी कैसे दिखा, मेरे मित्र देखिए बहुत टेक्निकल काम था, लेकिन फिर भी हमने इसको करना चाहा और हो गया, आसान नहीं था। अब यहाँ पर इसको थोड़ा रिपीट कर देते हैं, यानी इस पर
तो मेरे मित्र देख लीजिए आप थोड़ा सा, बिल्कुल फर्स्ट क्लास। और इसको ये जो इसका था, दोनों को नाप भी लिया था, तो नाप भी बिल्कुल सही। अब ये बिल्कुल फर्स्ट क्लास। अब इस मेरे मित्र इसमें हमने क्या किया, अब इसको हम फिटिंग करते हैं। तो इसको आप हमेशा ध्यान दें कि जब फिटिंग किया जाता हो तो इधर वाशर जो इस साइड रहता है, जिसमें छोटी पिन होती है उसमें वाशर उस साइड रहता है। और इसको हम उल्टा कर रहे थे, तो उल्टा नहीं सीधा करना है, ध्यान देना उसको भी, वो भी मिस्टेक ना हो, ठीक है। तो इसमें और जो ये वाशरें होती हैं, इसमें क्या करना है कि जो टेम्पर वाशर होगी उसको बीच में करना है और इनको अगल बगल इस तरीके से यहाँ पर सेटिंग करना होता है। और ये थोड़ा सा टिपिकल था, लेकिन फिर भी आप प्रयास करेंगे तो आराम से कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होती, दिक्कत की बात नहीं होती है। मेरे मित्र पेचकस दीजिए हमको, हम इनको उधर पार करें। तो मेरे मित्र कुल मिलाकर के ये देखिए बिल्कुल फर्स्ट क्लास ये हो गया, बिल्कुल फर्स्ट क्लास ये। और इसको भी हम थोड़ा सा चेक कर लेते हैं क्या कोई गलत तो नहीं, क्योंकि ये बहुत दिन से रखा हुआ था। इसको चेक कर मेरे मित्र, इसमें वाकर भी जो कि चेंज कर दिया गया। और साउंड लगभग में देखिए, साउंड इसका इस प्रकार, थोड़ा रेस्ट लेकर देखिए भैया, यानी पहले से बहुत बेहतर हो गई है। लेकिन ये बिल्कुल फर्स्ट क्लास होना चाहिए, बिल्कुल सही होना चाहिए। अभी हल्की बहुत है, अब इसको हम कल फिर बताएंगे इसमें क्या कारण था, क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। मेरे मित्र इसका हमने कल रात हो गया था और आज भी ये रात हो गया है, लेकिन आज हमने इसकी हेड की गाइड चेंज कराई। ये गाइड चेंज कराई, आप इधर से देखें, नई गाइड इधर से पड़ी है, यानी ये भी गाइड चेंज करवाई और ये भी गाइड चेंज कराई, ठीक है। तो ये दोनों गाइड हमने चेंज कराई है। अब चेंज करा के अब इसको हम बांधते हैं, फिर दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम सही हो गई या वैसे के वैसे है, फिर आपको बताते हैं। इसको कंप्लीट करते हैं तब दिखाते हैं। मेरे मित्र, हम जब बांधने चले हेड को, तो यहाँ पर एक बैरिंग में सरसराहट की आवाज़ थी। तो ये बैरिंग भी दूसरी डाल है, उसका नंबर है 6002, ठीक है, दिख रहा होगा आपको 6002। तो ये बैरिंग का नंबर है और इस बैरिंग का नंबर है 6302। तो इस तरीके से ये बैरिंग है। मेरे मित्र, इसका हेड कंप्लीट करते हैं और कंप्लीट करके देखते हैं आवाज़ सही हो गया या नहीं हुआ, फिर आपको बताते हैं। मेरे मित्र, अब ये बाइक बन गई है और आपको हम थोड़ा सा दिखा देते हैं। और कुल मिला के इतना सब कुछ करने के बाद, यानी अब इसका साउंड आप देख सकते हैं, इस प्रकार से साउंड इसका है, ठीक। अब हमारे हिसाब से इससे बेहतर हम इसको यानी लाना बहुत मुश्किल काम था, और इसमें यानी इसका हेड सिलेंडर का काम हुआ और आज इसके वाल गाइड लगाया और हम कल इसके रात में लाकर इसमें रोलर वाले लगाए। अब कुल मिला के जो इतना ज़्यादा साउंड था कि दूर से मालूम पड़ता था, अब वो साउंड बिल्कुल फर्स्ट क्लास है, मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक है। और मेरे मित्र, इसके विषय में, हेड के साउंड के विषय में, टाइपिड आवाज़ के विषय में जो भी जानकारी थी हमने आपको बताना चाहा। वीडियो पसंद आया लाइक करें, शेयर करो, कमेंट करें और चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों।